दुनिया की 5 सबसे फास्टेस्ट बाइक जिनकी रफ्तार इतनी तेज है कि आप सोच भी नहीं सकते हो। और लास्ट वाली बाइक तो इतनी तेज है कि अगर यह किसी रोड पर अपने टॉप स्पीड पर चले ना तो इसे आप अच्छे से देख भी नहीं पाओगे। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप भी एक बाइक लवर हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। नंबर 5 पर आती है BMW S1000 RR जिसकी टॉप स्पीड है 314 किलोमीटर पर आवर। नेक्स्ट नंबर 4 पर आती है सुजुकी हायाबुसा जिसकी टॉप स्पीड है 316 किलोमीटर पर आवर। नेक्स्ट नंबर 3 पर आती है निंजा S2 जिसकी टॉप स्पीड है 322 किलोमीटर पर आवर। नेक्स्ट नंबर 2 पर आती है निंजा S2R जिसकी टॉप स्पीड है 400 किलोमीटर पर आवर। लास्ट नंबर 1 डॉज टॉमहॉक जिसकी टॉप स्पीड है 680 किलोमीटर